आज मैं कर रहा हूँ कैंपिंग। अभी देखो मैं 4 बंदे कैसे खेलता हूँ इजीली एकदम। देखो पहला आया, पहले को मारा, गोली खत्म हुई, लोड की, दूसरे से मारा। उसको मारने के बाद ये साला हमारा हील लिखा गया। मैं आया थोड़ा कोने में, इसको फिनिश किया। फिनिश करने के बाद थोड़ा सोचा थोड़ा हील कर लूँ। हील कर रहा था तभी इसका दूसरा बंदा आया, दूसरे बंदे को भी निपटाया। निपटाने के बाद तो गदगद होगा सीना, तभी सोचा बाहर चल के मार देता हूँ। जैसे ही बाहर गया, इधर देखा मैं एक बंदा आया था, तभी इसका बंदा मेरे को ही पेल दिया।